एक कुत्ते को उसका मालिक सुनसान जगह पर छोड़कर चला जाता है। तभी वहाँ से एक लड़का अपनी माँ के साथ घर जा रहा होता है। लड़का जब उस कुत्ते को देखता है तो उसको कुत्ते के ऊपर दया आ जाती है और वह अपनी माँ से कुत्ते को घर ले जाने की जिद करने लगता है, लेकिन उसकी माँ नहीं मानती है। लेकिन थोड़ी दूर जाने के बाद उसकी माँ भी मान जाती है और वह लड़का कुत्ते को घर ले जाकर सबसे पहले उसे नहला धुला कर साफ करता है। उसके बाद समय बीतता गया। लड़का और कुत्ता दोनों अच्छे दोस्त बन गए थे। एक दिन लड़का और कुत्ता दोनों खिलौने के साथ खेल रहे थे। तभी लड़का उस पप्पी जैसे खिलौने को गलती से छत पर फेंक देता है, जिसे उतारने के लिए लड़का सीढ़ी से छत पर चढ़ ही रहा होता है। तभी उसका पैर फिसल जाता है और वह जमीन पर गिर पड़ता है, जिससे उसका हाथ टूट जाता है। उसके बाद समय गुजरता गया, लड़का जवान हो गया। तभी एक दिन लड़का उसी पप्पी जैसे खिलौने को फिर से फेंकता है, लेकिन कुत्ता उसे वापस लाकर नहीं देता है, क्योंकि कुत्ता जानता था इसी खिलौने की वजह से लड़के का हाथ टूटा था। लड़का भी कुत्ते की सोच को समझ गया। उसके बाद वह दोनों घर चले गए।